आज बनाएंगे सूजी के लड्डू माइक्रोवेव में। ये जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। फेस्टिव सीज़न में इतना टाइम नहीं होता, तो ये रेसिपी आपके काम आएगी। एकदम सिंपल है और इसे बनाने में ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी यूज़ नहीं किए हैं। इन लड्डू को बनाने में टाइम बहुत कम लगेगा। हाय एवरीवन, मैं हूँ वर्षा। वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगे तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। माइक्रोवेव से बोल में लेंगे 1/4 कप देसी घी, साथ ही में कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। 2 चम्मच कटे हुए काजू, 2 चम्मच बादाम, इन्हें भी रफली चॉप किया है। 2 चम्मच किशमिश। काजू और बादाम को अभी डालेंगे, लेकिन किशमिश को थोड़ी देर बाद डालना है। इन्हें मिक्स कर लेंगे। इसे 1 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स रोस्ट हो चुके हैं, घी भी मेल्ट हो गया है। इस स्टेज पर ड्राई फ्रूट्स को बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है। अगर इस टाइम ड्राई फ्रूट्स को ज़्यादा रोस्ट कर लिया जाए तो लड्डू पूरे बनकर कंप्लीट होंगे। जब तक ड्राई फ्रूट्स जल चुके होंगे, तो इन्हें केवल इतना ही रोस्ट करना है। 1 कप सूजी, इसे मिक्स करके 5 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लेंगे। जिस मोड पर खाना गर्म करते हैं, उसी मोड पर ये सारी प्रोसेस कंप्लीट करनी है। पाँच मिनट लगातार माइक्रोवेव नहीं करेंगे। हर 1 मिनट के बाद डोर खोलकर मिक्स करना है। जब कढ़ाई में सूजी के लड्डू बनाते हैं तो सूजी को लगातार चलाना होता है, वरना वो जलने लगती है। यहाँ पर इतना नहीं चलाएंगे, बस हर 1 मिनट के बाद थोड़ा मिक्स करना है। अब बचे हुए 4 मिनट भी पूरे होने देंगे। वापस से 1 मिनट के बाद मिक्स कर देंगे और बचे हुए 3 मिनट पूरे होने देंगे। मैंने सूजी रोस्ट कर ली है। 5 मिनट का टाइमर लगाया था। हर 1 मिनट के बाद इसे मिक्स किया तो सूजी अच्छी तरह रोस्ट हो चुकी है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। सूजी भूनने की खुशबू पूरी किचन में फैल चुकी है। अब इसमें डालेंगे 1/4 कप नारियल पाउडर। इसे डेसिकेटेड कोकोनट भी कहा जाता है। किशमिश जो स्टार्टिंग में बचा कर रखी थी वो डालिए। इस टाइम पे सूजी गर्म है तो नारियल पाउडर और किशमिश इसकी गर्माई से ही कुक हो जाएंगे। अब इसे और कुक नहीं करना है, बस इस मिक्सचर को ठंडा होने दें। मिक्सचर ठंडा हो चुका है, बस इतना ठंडा करना है कि हाथों से छूने लायक हो जाए। अब इसमें डालेंगे आधा कप पिसी हुई चीनी। चीनी को मिक्सर में पीस कर छान लिया है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो 2 चम्मच चीनी एक्स्ट्रा भी डाल सकते हैं। इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्लेवर बढ़ाने के लिए इलायची पाउडर भी डाला जा सकता है। इसे दबाकर देखें तो ये नहीं जुड़ेगा। इसके लड्डू बनाने के लिए डालें थोड़ा सा दूध। ये दूध रूम टेम्परेचर पर है। अब कितना डालना है ये डिपेंड करता है कि आप किस वैरायटी की सूजी यूज़ कर रहे हैं। मार्केट में मोटी और थोड़ी पतली यानी कि बारीक वाली सूजी मिलती है। पहले थोड़ा सा दूध डालें। सूजी जितना दूध एब्सॉर्ब करे उतना डालिए। लगभग 2-3 टेबलस्पून काफ़ी हैं और मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अब ये जुड़ने लगा है। तो मैंने यहाँ पर केवल 2 टेबलस्पून दूध का यूज़ किया है। इस मिक्सचर से मीडियम साइज के लड्डू बनाने हैं। थोड़ा मिक्सचर हाथ में लें और हल्के हाथों से दबाकर इसे लड्डू का शेप दें। बहुत ज़्यादा प्रेशर भी नहीं लगाना। ये देखिए सूजी हल्के हाथों से दबाने पर ही जुड़ रही है। इसी तरह सारे लड्डू बना लेंगे। सभी लड्डू बना लिए हैं। इसका टेक्सचर बहुत अच्छा है, ज़रूर ट्राई करके देखिए, सभी को पसंद आएंगे। माइक्रोवेव से बोल में लेंगे 1/4 कप देसी घी। ग्राम्स में मापा जाए तो 50 ग्राम होगा। अभी इतना ही डालेंगे, बाद में जरूरत होगी तो और यूज करेंगे। इस टाइम ज्यादा डाल दिया जाए तो लड्डू का टेक्सचर बैलेंस नहीं कर पाएंगे। 1 कप बेसन यानी कि 150 ग्राम बेसन है। लड्डू के लिए मोटा वाला बेसन यूज करते हैं। अगर घर में नहीं है तो 2 चम्मच सूजी मिलाएं। इससे लड्डू में क्रम्बली टेक्सचर आएगा, खाने पर दानेदार लगेंगे।
अच्छे से मिल जाना चाहिए, किसी भी जगह सूखा बेसन ना रहे। घी में मिक्स करने के बाद माइक्रोवेव कर लेंगे 5 मिनट के लिए, उसी मोड पर जिस मोड पर खाना गर्म करते हैं। यहाँ पर 900 वॉट का माइक्रोवेव यूज किया है। अगर आपके माइक्रोवेव का वॉटेज कम या ज्यादा है तो टाइमिंग में थोड़ा सा अंतर आ सकता है। यह वीडियो में दिखाया है उससे ज्यादा क्वांटिटी में बेसन लेंगे तो भी टाइम ज्यादा लगेगा। 5 मिनट लगातार माइक्रोवेव नहीं करना। हर 1 मिनट के बाद बोल निकाल कर मिक्स करेंगे। वापस स्टार्ट का बटन दबाइए। कढ़ाई में बेसन के लड्डू बनाते हैं तो लगातार चलाना होता है वरना बेसन जलने लगता है। माइक्रोवेव में इतना नहीं मिलाते, हर 1 मिनट के बाद थोड़ा सा मिक्स करना है। बेसन रोस्ट हो चुका है, इसका कलर भी चेंज हो गया। इसे 15 से 20 मिनट के लिए ठंडा होने दें। इतना ठंडा करना है कि हाथ से छूने पर हाथ जले नहीं। जल्दी में है तो पंखे के नीचे रखिए। साथ में ही डालेंगे आधा कप चीनी, पीस कर पाउडर बनाया वही यूज की है। फ्लेवर के लिए डालिए 1 इलायची का पाउडर। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप नोटिस करेंगे कि ये मिक्सचर बंधेगा नहीं, यानी कि आपस में जुड़ेगा नहीं। इसीलिए डालेंगे 1 चम्मच देसी घी। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि बहुत ज्यादा घी स्टार्टिंग में नहीं डालना, जितना जरूरत लगे इस टाइम घी मिलाइए। अब हाथ से दबा कर देखेंगे तो ये मिक्सचर आपस में जुड़ेगा। लड्डू बनाने के लिए कुछ इसी तरीके का मिक्सचर तैयार करना है। अगर जरूरत लगे तो आधा चम्मच घी और डाल सकते हैं। अब लड्डू बना लेंगे। प्लेट में ली है कटी हुई पिस्ता, काजू या बादाम का यूज भी किया जा सकता है। इनको केवल गार्निशिंग में यूज करेंगे। तैयार मिक्सचर से लड्डू बनाएंगे। साइज आप अपने अकॉर्डिंग रखिए। यहाँ पर मैंने मीडियम साइज के बनाए हैं, चाहे तो गोल शेप कर सकते हैं। मैंने इन्हें फ्लैट बनाया है, थोड़ा पेड़े की तरह शेप दिया है। इसी प्रोसेस को फॉलो करके सारे लड्डू तैयार कर लेंगे। ऊपर से गार्निशिंग के लिए पिस्ता लगाइए। यकीन मानिए खाने में बहुत ही टेस्टी है। ट्राई करके देखिए, कैसे बने कमेंट में बताएं। फ्यूचर में भी इसी तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में ही दिखेगी एक घंटी, उस घंटी को भी दबा दीजिए। घंटी को दबाने से ये होगा कि मैं जब भी नया वीडियो डालूंगी तो आपके पास आएगा नोटिफिकेशन और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। तो मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। टिल देन स्टे ट्यून्ड। थैंक्स फॉर वॉचिंग।